लगाती है। मम्मी खेलने भी ना देती है, बेटे पढ़ ले बस चिल्लाती है। होमवर्क न करके जाओ तो टीचर भी डांट लगाती है। बात सुनो मेरी, सारे बुक्स को हाथ नहीं लाना मैं। आज जो भी हो जाए मम्मा, स्कूल नहीं जाना मैं। आज जो भी हो जाए मम्मा, स्कूल नहीं जाना मैं। हाँ हाँ स्कूल नहीं जाना मैं। सच्ची सैड बड़ी सिचुएशन, पहले स्कूल जाओ फिर ट्यूशन। संडे